दोस्तों ये लड़की मंडप से भाग जाती है जिसकी आज शादी होने वाली होती है और यहाँ आकर प्लास्टिक के बने हुए पैप के अंदर घुस जाती है जिससे किसी को पता न चले। तभी इसका होने वाला पति वहाँ पर आता है, उस लड़की को इधर उधर ढूंढने लगता है, लेकिन इसको बिल्कुल भी पता नहीं होता है कि लड़की इस पाइप के अंदर छिपी हुई है। ये लड़का उस लड़की को बहुत देर तक इधर उधर ढूंढने लगता है, लेकिन लड़की बाहर नहीं निकलती है। तभी ये लड़का परेशान होकर उस लड़की को जोर जोर से हवाएं लगाने लगता है ताकि लड़की बाहर आ सके। असली मजा तो अब आने वाला है। इस लड़की ने उसके साथ कुछ ऐसा किया जिससे देख आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, लेकिन वो देखने से पहले मैं महादेव से रिक्वेस्ट करता हूँ जो इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे। महादेव उसके हर सपने को पूरा करे। अगर आप चाहते हैं आपका सपना पूरा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी इस लड़के को कोई भी आइडिया नहीं होता है, वही लड़का वहाँ से चला जाता है। फिर ये लड़की इस पाइप के अंदर से निकल कर वहाँ से भाग जाती है। कमेंट में अपना नाम जरूर बताना।